ऐसा क्या हुआ कि मुझे रोड की बजाय रोड के नीचे चलना पड़ा, और ऐसी क्या मजबूरी हुई कि गाड़ी को झाड़ी के पास रोका। अरे भाई ये टेलर झाड़ी के अंदर क्या कर रहा है? वो बात तो सही है, लेकिन ये पीछे वाला क्यों इसे छेड़ रहा है? नाचने के बजाय तू जा भी सकता था यार। पर देखो दोस्तों, इसके भी कीड़ा है। कहाँ पर है आप कमेंट करके बताना। तो दोस्तों टोल क्रॉस कर चुके हैं और 100 रुपए का चूना भी लगा चुके हैं। अबे साले। बाकी दोस्तों आज पहली बार आपको एक बात बोलने जा रहा हूँ। मेरी तरह जैक भाई भी वीडियो बनाते हैं, तो भाई कमेंट बॉक्स में आईडी पिन है, जाके फॉलो जरूर करना। और अगर आपके 0 व्यूज प्रॉब्लम है तो भाई डीएम करो, मैं आपको अपने मोबाइल नंबर दूंगा, जिस पर आप अपनी वीडियो सेंड करना, मैं एडिट करके दूंगा। फिर देखना व्यूज की कैसे बारिश होती है।